आज सुबह मैं जैसे ही उठा तो मुझे ख़्याल आया कि नाश्ते से भी पहले ख़्याल आया कि जॉन और जेनी को देखा जाए। तो मैं जॉन उठते साथ ही गया जॉन और जेनी के पिंजरे की तरफ। तो जॉन और जेनी को देखा बहुत सैड बैठे हुए थे, तो मुझे याद आया कि जैसा कि रात को हम जॉन और जेनी के लिए ना एक सरप्राइज़ लेकर आए थे, सरप्राइज़ गिफ्ट। तो मुझे याद आया जब जॉन और जेनी को उनका सरप्राइज़ गिफ्ट दिखाया जाएगा, तो वो ये गिफ्ट देखकर ना बहुत ही खुश होंगे। तो जब ये इस इनकी सैडनेस सारी ख़त्म हो जाएगी, अब इनको लेके चलते हैं उधर और देखते हैं इनकी